मौर्य जी टेक्निकल ज्ञान में आप सबका हार्दिक स्वागत है दोस्तों। मैं प्रमोद मौर्य आप सबके लिए लेकर आया हूँ बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो। तो चलिए डायरेक्ट वीडियो पर चलते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों, ये हमारे पास CMX का 9898 मॉडल आया है। इसका मॉडल नंबर है ये 9898 मॉडल है दोस्तों। ये हमने ओपन करके रखा है। इसमें प्रॉब्लम पावर का था, पावर नहीं आ रहा था दोस्तों। तो इसमें पावर नहीं आ रहा था तो देखिए इसमें ट्रांसफार्मर जो था ये जला हुआ था दोस्तों। देखिए ओके, ये ट्रांसफार्मर जल गया था तो हमने इसे रिप्लेस किया है। देखिए हमने इसको रिप्लेस कर दिया है। मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए ये हमने ट्रांसफार्मर इसमें रिप्लेस कर दिया दोस्तों। ये हमने इसमें दूसरा ट्रांसफार्मर लगा दिया। ओके, पावर भी कनेक्शन दे दिया हमने इसको। अब हम इसमें लगाते हैं इसको तो हमारा शॉर्टिंग आ रहा है दोस्तों। हमने पावर अपना ये ट्रांसफार्मर चेंज किया, उसके बाद हमने नया लगाया तो इसमें भी शॉर्टिंग आ रहा है दोस्तों। देखिए अब मैं आपको दिखा देता हूँ। ये हमने यहाँ पे कनेक्शन इसका लगा दिया अच्छे से। अब मैं आपको दिखाता हूँ इसमें शॉर्टिंग आ रहा है। पावर ऑन हो जा रहा है लेकिन फिर भी शॉर्टिंग आ रहा है दोस्तों। देखिए ये सीरीज़ है हमारा बीच वाला। ठीक है, देख रहे हैं दोस्तों, हमिंग आ रहा है और सीरीज़ में है दोस्तों। देखिए और शॉर्टिंग आ रहा है। ओके दोस्तों, तो इसमें अभी प्रॉब्लम बोर्ड में भी है, इसमें भी प्रॉब्लम है दोस्तों। मतलब हमारा जो मेन पावर का था तो मैं सोचा इसमें क्या वीडियो बनाना, पावर का ट्रांसफार्मर ये तो सबको पता है। लेकिन जब हमने ट्रांसफार्मर चेंज किया उसके बाद जब ट्रांसफार्मर लगाने के बाद चेक किया तो इसमें बोर्ड में भी शॉर्टिंग है दोस्तों। देखिए ये वाला जो बोर्ड है, ये बोर्ड का आपको मैं मॉडल नंबर दिखा देता हूँ। ये बोर्ड है CMX का। देखिए इस तरीके का बोर्ड है दोस्तों इसमें। ओके, इसमें एक 7294 IC लगी हुई है और दो 2030 IC लगी हुई है। जो 2030 जो IC होती है वो स्पीकर के लिए होती है दोस्तों। ये 4 पॉइंट जो स्पीकर होता है उसके लिए होता है। और जो 7294 जो IC होता है वो 10 इंच का जो बूफर लगा ना दोस्तों, इसमें 8 इंच का सब ऊपर उसके लिए आता है। 8 इंच का सब ऊपर जो लगता है उसके लिए। देखिए ये दोनों 2030 और 8 इंच का सब ऊपर के लिए IC आता है दोस्तों। तो ये ऊपर जो लगा ना उसके लिए। ओके, तो चलिए अब हम इसे निकालते हैं और चेक करते हैं इसमें बोर्ड में शॉर्टिंग कहाँ है दोस्तों, और उसका आपको प्रॉपर सॉल्यूशन मैं देता हूँ। ओके दोस्तों, स्टेप बाय स्टेप कैसे इसका सॉल्यूशन होगा मैं आपको बता देता हूँ। इसमें कुछ भी शॉर्ट हो सकता है दोस्तों। देखिए जैसे कि कैपेसिटर भी हो सकते हैं, कैपेसिटर की वजह से भी होता है, कोई लेग टूट रहा हो या कुछ भी, या तो फिर ये 7294 जो IC है वो भी शॉर्ट हो सकता है, उसकी वजह से भी होता है। ओके दोस्तों, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसमें ज़्यादातर केसों में क्या होता है ऐसे में कि ये जो 7294 IC होती है ना वो उड़ जाती है। मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ कि शॉर्टिंग कहाँ दिखा रहा है दोस्तों। चलिए तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे 7294 का जो लेग दिख रहा है आपको इस पर कंटिन्यूटी चेक करनी है ग्राउंड को लगा के कि कंटिन्यूटी आ रहा है कि नहीं आ रहा है। ओके दोस्तों, ये हमारा ग्राउंड है कैपेसिटर का। उसके बाद हम पे यहाँ पे भी चेक करना है। तो चलिए मैं आपको एक एक करके चेक करके दिखाता हूँ। तो देखिए दोस्तों, हमको ये मीटर ले लेना है। मीटर को आपको बजर मोड पे रखना है। उसके बाद ये ब्लैक वाला वायर में यहाँ पे जो देखिए ये ग्राउंड दिख रहा है। ओके, ये ग्राउंड है, इसको हम चेक करेंगे एक एक करके। यहाँ पे देखिए यहाँ पे कंटिन्यूटी आ रहा है, यहाँ पे भी कंटिन्यूटी आ रहा है दोस्तों। देखिए ये सब चीज़ें में शॉर्टिंग दिखा रहा है। देखिए यहाँ पे भी आपको शॉर्टिंग दिखा रहा है दोस्तों, ये भी शॉर्टिंग दिखा रहा है। देखिए यहाँ पे भी आपको शॉर्टिंग, ये तो चलो ग्राउंड है, ये सब चीज़ों पे हमें शॉर्टिंग दिखा रहा है। ओके दोस्तों, तो अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले हमारा काम होगा, देखिए यहाँ पे भी हम चेक करेंगे कैपेसिटर को, तो शॉर्टिंग नहीं दिखा रहा है एक बार, और एक बार दिखाता है। देखिए ओके, एक कैपेसिटर हमारा शॉर्ट नहीं दिखा रहा और एक कैपेसिटर हमारा शॉर्ट दिखा रहा है। ओके, तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, इस केस में हमको ये 7294 जो IC है ना इसको रिप्लेस करनी पड़ेगी दोस्तों। पहले हम इसको रिमूव करेंगे, उसके बाद हम चेक करेंगे इसका शॉर्टिंग का प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं दोस्तों। ओके, तो चलिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये हीटसिंक निकालेंगे। ओके, ये हीटसिंक निकाल के पूरा अच्छे से निकाल के इसको हम रिमूव करेंगे दोस्तों।
ओके, ये इसको हम रिमूव कर लेंगे अच्छे से, उसके बाद हम आपको पहले फिर चेक करके दिखाते हैं कि शॉर्टिंग निकला के नहीं दोस्तों। तो चलिए मैं इसको अच्छे से पहले शोल्डर निकाल लेता हूँ। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना दोस्तों, क्योंकि आपको मैं कुछ ऐसे ट्रिक बताने वाला हूँ जैसे कि आपका काम एकदम प्रोफेशनल तरीके का लगेगा, और आईसी कैसे अच्छे से बिठाना है वो भी मैं आपको अच्छी तरीके से बताऊँगा, क्योंकि कोई भी लेग आपका डैमेज नहीं होगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन बटन दबा देना, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करना दोस्तों, क्योंकि आप लोग लाइक और आपके सब्सक्राइब की वजह से ही मैं वीडियो बनाने का और भी प्रोत्साहन मिलता है, और हमें भी मेहनत करने का और भी अच्छा लगता है आप लोगों के लिए, क्योंकि आप लोगों का प्यार ही है जो हमें वीडियो बनाने पे मजबूर करता है दोस्तों। तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना दोस्तों। तो ओपन करते हैं और आपको चेक करके दिखाते हैं दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, हमने इसका एक कैप रिमूव कर लिया है। ओके, इसका जो हीट सिंक था ये हमने रिमूव कर लिया। ये रिमूव करना ज़रूरी है, नहीं तो ये आईसी निकलेगा नहीं दोस्तों। तो चलिए मैं इसको रिमूव कर लिया हूँ, अब मैं आपको ये आईसी निकाल के दिखा देता हूँ। देखिए इस तरीके से हमने इसका शोल्डर भी निकाल दिया है। तो देखिए दोस्तों, ये हमने ये रिमूव कर लिया है। ये 7294 आईसी है। देखिए दोस्तों, मैंने आपको बताया ना ज़्यादातर इसमें फोल्ड होता है। देखिए ये जल ही गया है। देखिए आपको मैं दिखा दूँ, देखिए ये आईसी जल गया है, देख रहे हैं, ये आईसी फट गया है दोस्तों। देखिए ओके, 7294 आईसी है और ये जल गया है। ओके, मतलब हमने सही दिशा में इसको ओपन किया है, तो ये शॉर्ट हो गया है। अब हम आपको चेक करते हैं, इसमें लगा यह है, तो देखिए शॉर्टिंग हट गया। ओके दोस्तों, और पावर भी आ गया। देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ। ज़्यादा देर इसको चालू नहीं रख सकता मैं। ओके, मैं ज़्यादा देर चालू नहीं रख सकता, क्योंकि ये आईसी ये भी हीट होके बंद हो जाएगा। खाली मैं आपको चालू करके दिखा देता हूँ। देखिए मैं ये पावर ऑन करता हूँ, देखिए शॉर्टिंग भी हट गया और यहाँ पावर भी कंप्लीट आ गया दोस्तों। ओके, ये आईसी में हमारी हीटिंग हो रही है दोस्तों बहुत ज़्यादा, क्योंकि मैंने हीट सिंक नहीं लगाया, इसकी वजह से हीट हो रहा है। ओके दोस्तों, तो चलिए मैं आपको ये नया ये लगा के देखिए, मैंने आपको दिखाया। देखिए ये है, ये हमने इसे चेंज कर देना है दोस्तों। तो चलिए मैं आपको इसको रिप्लेस करके पूरा दिखाता हूँ, चालू करके कंप्लीट कि सॉल्यूशन हुआ कि नहीं दोस्तों। लगाने के बाद हम चेक करेंगे इसको दोनों के, कहीं ये दोनों 20-30 भी तो ख़राब नहीं है। पहले हम इसको लगाएंगे, उसके बाद ही चेक कर पाएंगे। तो चलिए मैं इसे लगाता हूँ, फिर आपको बताता हूँ दोस्तों। इसमें मैंने ये भी चेक किया, तो देखिए ये भी 72 अपना 20-30 आईसी जो है ना, ये भी जला हुआ है। देखिए तो मैं दिखा दूँ, देखिए ये भी जला हुआ है, देख रहे हैं, मैंने इसे चेक किया तो इसका 20-30 आईसी भी जला हुआ है। तो अब हम इसको भी चेंज करेंगे दोस्तों। देखिए मैं बोला एक बार उठा के चेक कर लेता हूँ। चेक किया तो ये भी जला हुआ है, इसको भी चेक कर लेते हैं। ये ओके है। देखिए मैं आपको इसे इस तरीके से दिखा देता हूँ। देखिए देखिए ये जल गया है तो दोस्तों, ये वाला जल गया हमारा, ये ओके लग रहा है। ओके, तो ये हमारा जल गया, तो हम इसको भी रिप्लेस करेंगे, और साथ में आपको इसको भी करना है तो कर ही देना, नहीं फ्यूचर में प्रॉब्लम ना आए। तो एक काम करना, आप दोनों ही चेंज कर देना। 10 रुपये का फ़र्क होता है, खाली एक आईसी 10 रुपये की आती है, तो इससे अच्छा आप दोबारा ना खोलना पड़े, इसलिए दोनों आईसी हम चेंज कर देंगे। इसलिए हमारी ख़त्म हो जाएगी, कस्टमर का रिटर्न कंप्लेंट आने का चांस ही कम हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, दोनों आईसी चेंज कर देंगे। हमारा जला हुआ देखिए एक ही है। ओके, जला हुआ हमारा एक ही है, लेकिन हम चेंज दोनों कर देंगे दोस्तों। ओके, तो चलिए मैं आपको इसको चेंज करके पूरा कंप्लीट चालू करके दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों, इसका मैंने दोनों 20-30 आईसी निकाल लिया है और एक 7294 निकाल लिया। देखिए हमारे इतना चीज़ इसमें ख़राब है, ये हमारा ओके था, लेकिन फिर भी हमने निकाल दिया, कहीं बाद में प्रॉब्लम ना हो जाए, क्योंकि ये भी पुराना हो चुका है। तो हमने इनको भी निकाल दिया, तो हम तीनों चेंज कर देंगे दोस्तों। ओके, तो चलिए मैं आपको पूरा चेंज करके दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों, हमने इसमें हीट सिंक अच्छे से लगा लिया है। देखिए अब हम इसे पैकिंग करके आपको दिखाते हैं दोस्तों। सबसे पहले आपको डायरेक्ट लगा के यहाँ सोल्डिंग नहीं करना है दोस्तों। सबसे बड़ी बात, यहाँ पे आपको लगाने के बाद यहाँ सोल्डिंग किसी भी आईसी में नहीं करना है, क्योंकि हमको हीट सिंक लगाना है, तो आईसी के लाइक खींचेगा दोस्तों इससे। तो हम इसमें हीट सिंक लगा के, इसका जो पीछे का पैकिंग है ये लगा के, उसके बाद हम इसको कंप्लीट पैक करेंगे। ओके दोस्तों, तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। इसमें लास्ट में सोल्डिंग मारना है हीट सिंक लगाने के बाद।
तो देखिए दोस्तों, हमने ये लगा दिया है, फिक्सिंग इसका लगा दिया है और यहाँ पे सोल्डरिंग बाकी है। और जो मैंने आपको बताया कि वीडियो के लास्ट में मैं आपको एक ट्रिक बताने वाला जो आपको कोई नहीं बताएगा, जो रिपेयरिंग के लिए सबसे अच्छी होती है दोस्तों। ये ऐसे बोर्ड में, कोई भी बड़ा बोर्ड जिसमें हीटसिंक लगा हो, उसमें आपको सबसे पहले क्या करना है, ये ट्रिक मैं बता रहा हूँ आपको। सबसे पहले क्या करना है, ये जो आईसी होती है ना दोस्तों, आईसी को लगा के प्रॉपर हीटसिंक लगा के अच्छे से इसको पैक कर देना है। इसके बाद लास्ट में जो ये सोल्डरिंग आपको है ना, लास्ट में करना है। इससे क्या होगा, हम जो अगर मान लो पहले ही आईसी हम सोल्डर कर देंगे, तो अगर हम हीटसिंक लगाते हैं तो लेग खींचेगा तो टूटने का डर रहेगा, और आईसी वैसे ही लेग खींचेगा टूट जाएगा। इसीलिए मैं बता रहा हूँ आपको कि ये जो आईसी है 20-30 और में जो लगाई, देखिए हमने इसको अच्छे से हीटसिंक लगा के पैक कर दिया है दोस्तों। देखिए, देख सकते हैं आप। ओके, अब हमने इसको जो भी पैकिंग करना था हीटसिंक लगा के अच्छे से पैक कर दिया है। अब हमको जो इसको ये सोल्डरिंग एकदम लास्ट में ही करना है दोस्तों। लास्ट में करने से फ़ायदा आपको मैंने बता दिया कि आपका लेग टूटने का नहीं, और आईसी एकदम अपने हिसाब से एडजस्ट हो जाएगा हीटसिंक के साथ, तो गर्म होने का भी नहीं, जान शॉर्टिंग का भी चांसेस नहीं रहेगा। इसीलिए आपको लास्ट में ये सोल्डिंग करना है दोस्तों। तो चलिए मैं इसको आपको प्रॉपर सोल्डर करके कंप्लीट आपको दिखाता हूँ। ओके दोस्तों, तो देखिए दोस्तों, इसको अच्छे से हमने सोल्डिंग कर लिया है। और एक प्रोफेशनल काम करना अगर सीखना चाहते हैं तो सोल्डिंग, आप कोई भी काम करने के बाद इसे आप क्लीनिंग करना सीखिए दोस्तों। देखिए, ये जो सोल्डर हमने किया है, इसको हम थिनर की मदद से एकदम क्लीन कर देते हैं। उसके बाद पता ही नहीं चलेगा यहाँ पे आपने काम किया है, एकदम प्रोफेशनल टाइप दोस्तों। तो चलिए मैं आपको क्लीन करके दिखाता हूँ। तो देखिए दोस्तों, इसे हम अच्छे से थिनर की मदद से इस तरीके से लगा के ब्रश की मदद से अच्छे से इसे क्लीन कर लेंगे, एक प्रोफेशनल काम जैसे होता है उस तरीके से दोस्तों। देखिए, थिनर से कुछ दिक्कत नहीं है, कोई शॉर्टिंग होने का टेंशन नहीं है दोस्तों। तो देखिए, इस तरह से आपको थिनर की मदद से इसे अच्छे से क्लीन कर लेना है दोस्तों, प्रोफेशनल काम जैसे होता है। देख सकते हैं आप कितना एकदम क्लीन हो गया। देखिए, देख रहे हैं दोस्तों, एकदम प्रोफेशनल तरीके से एकदम अच्छे से क्लीनिंग हो गया दोस्तों। देखिए, ओके, तो चलिए इसे मैं आपको चालू करके दिखाता हूँ दोस्तों। ये हमने पावर डाला सीरीज़ में, देखिए सीरीज़ में डाला है और ये शॉर्टिंग नहीं हो रहा है और आवाज़ भी आ गया दोस्तों, आवाज़ आ गया है और स्पीकर भी हमारा ओके हो गया होगा। तो चलिए मैं एक बार स्पीकर भी लगा के एक एक करके चेक करा देता हूँ दोस्तों आपको। दिल में कैसी बेकरारी है, तू न जाने, तू न जाने। तो देखिए दोस्तों, ये होम थिएटर कंप्लीट हो गया है। इसे मैंने अच्छे से पैक कर दिया, एकदम फिनिशिंग के हिसाब से अच्छे से एकदम इसको प्रॉपर पैक कर दिया है। तो चलिए मैं इसका साउंड चेक करके आपको दिखाता हूँ। देखा दोस्तों, ये होम थिएटर कंप्लीट हो गया है।
इसमें मैंने ट्रांसफार्मर 7294 IC और 2030 IC 2 चेंज किया और कंप्लीट ओके हो गया है। तो वीडियो कैसा लगा दोस्तों, अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना और कमेंट कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन दबा देना दोस्तों। तो वीडियो धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के